तो आप भी अगर मोबाइल रिपेयरिंग करवाना चाहते हैं या मोबाइल रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो हमारे यहाँ आ सकते हैं। CFE टेक्निकल इंस्टीट्यूट महाराजगंज में है। स्क्रीन पर नंबर दिए हुए हैं, इस पर आप कॉल कर सकते हैं और अपनी परेशानी भी बता सकते हैं कि मेरे मोबाइल में ये दिक्कत है, क्या दिक्कत है, वो हम देख लेंगे। ठीक है। और अगर किसी को सीखना है तो हमारे यहाँ 45 दिन का कोर्स होता है, उसकी कुछ फीस है। और उस 45 दिन में हम 6 से 7 घंटे का क्लास चलाते हैं और उसमें आप ये चीज़ बहुत अच्छे से बेसिक से लेकर एडवांस तक सीख सकते हैं।